हेलो दोस्तों, मैं हूं ज्ञान और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपको स्नैपचैट के अंदर इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है कि अगर आप जो है स्नैपचैट के अंदर जो है यहाँ पर कोई भी वीडियो को जो है क्लिक कर रहे हैं, कोई भी वीडियो क्रिएट कर रहे हैं तो उसमें साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही, साउंड नहीं आ रहा। इस तरह की प्रॉब्लम अगर आपको आ रही है तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे, वीडियो में अंत तक बने रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना। होता है क्या, कई व्यक्ति क्या करते हैं यहाँ पर जो है कोई भी वीडियो रिकॉर्ड करते हैं तो उसमें साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम आती है। तो अगर आपको भी ये प्रॉब्लम आती है तो प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए क्या करना है कि सबसे पहले आपको जो अपने मोबाइल है जिसके सेटिंग में जाना है, जब मोबाइल के सेटिंग में जाएंगे, मोबाइल के सेटिंग में जाने के बाद इस तरह से आ जाएंगे। इस तरह से आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, इसमें क्लिक करेंगे। इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो है मीडिया वाला जो देखने को मिल रहा है ये जो है आपका जो है फुल होना चाहिए। इसी तरह से बाकी और सब जो है फुल होना चाहिए। इसके बाद आपको करना है कि ये सब फुल होंगे। इसके बाद आप जो है अपने मोबाइल इसके गैलरी में जाके एक बार कोई भी वीडियो को प्ले करके देखेंगे उसमें साउंड या आवाज़ आ रही है या नहीं आ रही। अगर उसमें आ रही फिर आपको इसमें प्रॉब्लम आ रही तो आपको दूसरा मेथड क्या करना है, मोबाइल के सेटिंग में अगेन जाना है एंड इसके बाद में आपको करना है ऐप्स में जाना है। ऐप्स में जाने के बाद ऐप मैनेजमेंट में जाएंगे। ऐप मैनेजमेंट में जाने के बाद यहाँ पर आप आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको स्नैपचैट एप्लीकेशन को करना है सर्च करने के बाद इसमें क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इसका स्टोरेज को क्लिक है और मैनेज स्पेस कर देंगे और इसका फोर्स स्टॉप कर देंगे। जब फोर्स स्टॉप कर देंगे, फोर्स स्टॉप करने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर जो है परमिशन में जाना है और 1 बाय 1 कैमरा और माइक्रोफोन नोटिफिकेशन, माइक्रोफोन वाली परमिशन अलाउ होना चाहिए। अगर माइक्रोफोन वाली परमिशन अलाउ नहीं होगी तो आवाज़ रिकॉर्ड नहीं हो पाएगी। तो ये अलाउ होना चाहिए। अगर ये डोंट अलाउ हो रही तो अलाउ रखना है, बाकी 1 बाय 1 सभी को अलाउ रखना है। इसके बाद यहाँ से बैक ले लेंगे। बैक लेने के बाद एक बार स्नैपचैट एप्लीकेशन को प्ले स्टोर में जाके आप अपडेट कर लेंगे। जब यहाँ पर जाएंगे, यहाँ पर जाकर आपको जो है सर्च करना है स्नैपचैट। सर्च करके अगर इसमें अपडेट करा हो तो अपडेट कर लीजिए। अब इतना काम कर लिया। इतना काम करने के बाद अपने मोबाइल है जिसके पावर बटन को प्रेस करना है एंड अपने फ़ोन को रिस्टार्ट करके ऑन करना है। अब इसके बाद आप कोई भी वीडियो को जो है रिकॉर्ड करके देखेंगे, ये वाली प्रॉब्लम नहीं आएगी। और एक बार नॉर्मल कैमरा से रिकॉर्ड करके देखेंगे, उसमें भी प्रॉब्लम आ रही हो तो उसमें भी ठीक हो जाएगी। इस तरह से इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना। थैंक यू वॉचिंग इन दिस वीडियो।